अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आजकल सर्दी का मौसम है और खांसी की शिकायत बहुत से लोगों को, बहुत से बच्चों को रहना शुरू हो गई है, तो इसके लिए आपके लिए मैं बेहतरीन खांसी का स्पेशलिस्ट एक शरबत लेकर आई हूँ जो आप घर में खुद आराम से बना सकते हैं। 1 चम्मच आपने शहद लेना है और 1 ही चम्मच आपके पास अदरक का जो पानी होता है वो होना चाहिए। इसको आपने करना क्या है कि इन दोनों चीजों को मिक्स कर लेना है और जो भी आपके घर में जिसको भी खांसी है उसको आपने ये पिला देना है, लेकिन मेक श्योर कि वो ये चम्मच खाने से पहले, खाने के बाद सॉरी, पानी ना पिए या फिर कुल्ली ना करे और इसी तरह सो जाए। 3 दिन मुसलसल ये अमल करने से इंशाल्लाह खांसी की शिकायत जल्दी ही दूर हो जाएगी। इस तरह के मजीद अमेजिंग कंटेंट के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू।